many an hour for him. Full stop. हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आई होप कि आप लोग ठीक होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो मैं जा रहा हूँ कॉलेज। मैं बहुत लेट हो गया हूँ और मैंने अभी तक तो सही तरह से तैयार भी नहीं हुआ। ये भी उतारना है अभी। अरे खैर, तो बाद में मेरे भी सारे उजड़े पड़े हैं, तो मैं आपको भी अपना काम दिखाता हूँ थोड़ा सा। तो मैंने जाना कॉलेज। तो आई होप कि आप लोग ठीक होंगे। तो वेलकम हो गया आप सबका अनदर व्लॉग के अंदर। और अगर अभी तक आप लोगों ने HHM व्लॉग्स गैंग ज्वाइन नहीं की हुई तो कर ले लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना जल्दी से। तो अब जल्दी से मैं आपको अपना काम दिखाता हूँ। कपड़े थोड़े से चेंज करने वाले वो भी करते हैं और अपन तैयार होते हैं। अपना पहले ही लेट होने वाला हूँ, पता नहीं मैंने क्या क्या करना है। खैर चलते हैं। मैं हो गया हूँ रेडी और साथ में, और मैंने थोड़ा बहुत काम भी कर लिया, पर थोड़ा सा रहता है अभी, अगर आपको सही तरह नज़र आ हो तो। और इस साइड पे भी थोड़ा सा है। चलो देखते हैं अभी क्लास में क्या होने वाला। पूरे 11 मिनट रह गए हैं मेरा कॉलेज लिखने में और मैं अभी घर बैठा हुआ हूँ। तो अभी जल्दी से चलते हैं कॉलेज। चलो टाइम थोड़ा बहुत तो चलते हैं यार। मैं आ चुका हूँ कॉलेज में और मैं लेट हो चुका हूँ बहुत ज़्यादा। अब चलते हैं जल्दी से क्लास में, देखते हैं सर आगे होंगे मेरी क्लास में। चलो 1 hour later. जरा आप सर लेक्चर दे प्लीज। लड़ाई होगी तो सर ने ना, चलो शुक्र है मुझसे नहीं सुना, बच्चों से सुन लिया तो सर ने। मैं कहा चलो कंघी कर लेते, बाल सुबह आते हैं सारे उड़ जाते हैं मेरे, तो कंघी कर रहा था मैं तो बस। तो काम हो गया, संडे नेक्स्ट डे थी, वो हमने भी याद करनी है, बहुत अच्छी बात है कि हमने कर लिए। तो बाकी बाद में देखते हैं। 10 seconds later. लाइट ऑफ कर, लाइट किससे जलती है? ओके जरा आप सर साइड पे हो जाए प्लीज, हमारे व्यूवर्स को गेम देखने दो। चल पीछा दो यार। ओ भाई सर जी, जरा आप सर आ चुके हैं आप। रेड की तरफ से नहीं खेलना। इस तरह का तो है गेम पूरी है, पहले ये सीखो। मेरी अपनी खराब क्या बात है। मेरी बारी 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 स्टार्ट है। वीडियो बना
आज फिर हमने कॉलेज में टेबल टेनिस खेला। जो उसके साथ किया वो अल्लाह माफ करे। फिर इसके बाद हम लेक्चर लेने जाएंगे। व्लॉग बन रहा है ना। ओहो हो मुझे गेम नहीं खेलनी होती है। मैं आउट हो गया फिर। ओके ओए ओए सॉरी। प्लीज ट्राई लेटर। आपका मिलाया हुआ नंबर फिलहाल बंद है। बराए मेहरबानी थोड़ी देर बाद कोशिश कीजिए हमारे साथ। अच्छा हमको सिखा रिया है। यार मसरूफ लग रहे हैं अभी। आपको ग्रुप आपस में क्या करते हैं? आपसे सवाल है। अरे आपसे सवाल करने मैं तो कह रहा रहते ओनू है सारे मेरी सलाह है अलग अलग बना लो सारे सीए। सही है। ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਟਾਈਪ ਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਡੇ ਚੁੱਚੇ ਨਹੀਂ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ठीक है यार। तो भाई लेक्चर वगैरह खत्म हो चुके हैं। अब चलते हैं अपने घर वापस। 2 hours later. तो भाई जान मैं पहुंच चुका हूँ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट अपने चैम्बर में, जहाँ जामी साहब कल्ले बैठे पढ़ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ। नमाज़ पढ़ के फिर आपको मिलते हैं यहाँ पे, दोबारा काम करते हैं स्टार्ट अपना। और जामी साहब की ये जिम्मेदारी है कि इसको मैंने दोस्त से लिया है, ठीक है। तो आपने इसको पूरा फ़ोटो कॉपी करवाना है। 23 पेज हैं। हाँ आज ही करवाने ने, ठीक है। नहीं तो तेनू ठीक है। चल नमाज पढ़न तू भी। मैं मना किया है इधर दे दो मोबाइल। तेरे से खुशखबरी भी है। चल उठ नमाज पढ़न चलिए। अच्छा दोनों मोबाइल भी दे दो। जामी जान हो गई है। अच्छा जा हाली टाइम पे है गया हाली 1 बजे है। तो भाई अब चलते हैं नमाज पढ़ने के लिए। चल Twenty minutes later. तो भाईजान हमने पढ़ ली है नमाज। तो बहुत ही प्यारा व्यू आपको दिखाते हैं कचहरी के अंदर का। ये सामने मेट्रो बस है। ये सामने मेट्रो बस है। ये सरकारी गाड़ियाँ खड़ी हैं जैसा कि या अल्लाह देखो। और ये बहुत प्यारा व्यू बना हुआ है। ये दरख्त चेक करें। तो भाईजान मैं जा रहा हूँ घर। और ये बहुत प्यारा दरख्त बना हुआ है। डिज़ाइन बहुत प्यारा बना हुआ है। पता नहीं लगता है बहुत पुराना है इसलिए सूख गया है। और हुए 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 और ये भी देखें। और ये भी देखें। तो अब हम चलते हैं अपने चैम्बर में वापस। नमाज हमने पढ़ ली है। बहुत प्यारा है, बहुत प्यारा है। क्या बात है, अल्लाह ताला ने बहुत प्यारी चीज़ें बनाई हुई हैं दुनिया में, लेकिन हम की कदर नहीं करते। चलिए खैर, असाइनमेंट भी मैंने बनानी है कॉलेज के लिए अपने, जो सर ने गई थी वो बनाते हैं। और चलते हैं शॉर्ट हैंड इंस्टीट्यूट में। इसको ऊपर जाने की पड़ी है जामी की मिलाई। तो भाईजान अब मैं जा रहा हूँ कचहरी से इंस्टीट्यूट, फिर वहाँ चल के मिलता हूँ मैं आपसे।
स्मार्ट कार्ड वैलिडेटर से स्कैन करें। एक बाजार की तरफ स्मार्ट कार्ड को वैलिडेटर पर लगाएं। वसूली देकर आपको ये है हमारी बस जा रही, बाय बाय। तो आखिरकार एट लास्ट मैं पहुंच चुका हूँ अपने इंस्टीट्यूट। शुक्र है बस में रश नहीं था। रात को 18 बजे वाली बस में बहुत रश होता है, बड़ा मजा है। मेरा बस पहुंच गया हूँ, अब चलते अंदर क्या हो रहा है देखते हैं। तो भाई इधर बैठते हैं। आज मेरा टेस्ट भी है टाइपिंग का। यूँ समझ ले कि मैंने 1 मिनट में 30 वर्ड्स लिखने हैं, तो 5 मिनट का टेस्ट होता है। तो बाकी पिछले मैंने सारे कर लिए हैं। 1 मिनट में 20 वर्ड्स, 1 मिनट में 25 वर्ड्स, वो वाले मैंने टेस्ट पास कर लिए हैं। लेकिन अब ये रहता है 1 मिनट में 30 वर्ड्स वाला और 5 मिनट में 150 वर्ड्स वाला, जो कि कंप्लीट नहीं हो रहा मुझसे। बहुत देर हो गई है, टाइपिंग स्पीड बढ़ानी पड़ेगी मुझे लगता है। Just then. ठीक है समरिया। Many an hour for him, full stop. अरे कहना क्या चाहते हो? Think of these significant facts of and your frown may vanish if you have a love of books. You will feel no loneliness. एक होगा रेल, अब कैसे लिखूंगा रेल? पूरा रेल होगा ना? क्यों लगाना है? कि वावल पहले आ गया। रेल यूँ होगा, लेकिन इस पहले आना वावल लगाने की जरूरत है, क्योंकि रूल की अपेक्षा जो कर दी, फिर वावल लगा के खाम का टाइम वेस्ट नहीं करना। दिस इज अवेक, दिस इज अवेयर, दिस इज वेक, दिस इज वेयर।